चिकन तो आपने बहुत बार खाया होगा, मसाले वाला चिकन, ग्रेवी वाला चिकन, शोरवे वाला चिकन। तो इस तरीके से ये वाला चिकन बनाइएगा तो आप एक बार बनाएंगे ना तो बार बार आपका दिल करेगा कि इस तरीके से हम चिकन बनाएं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है। 1 किलो चिकन लेंगे। मेरे पास चिकन के विंग्स हैं तो इनको अच्छे तरीके से धोने के बाद एक बॉल में निकाल लेंगे। काफ़ी सारा इसमें पानी जाएगा। इसमें 2 से 3 चम्मच वाइट सिरका डालेंगे, नमक डालेंगे और मिक्स करके 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे ताकि इसकी कच्ची सी जो स्मेल है वो ख़त्म हो सके। और इसके बाद हमने इसको छलनी में डाल देना है ताकि इसका इजाफी पानी जो है वो निकल सके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं साइदा राशिद और आपके लिए एक मज़े की चटपटी सी रेसिपी लेके आई हूं। आपने वीडियो को एंड तक देखना है कि किस तरीके से हम ये वाला मज़े का चिकन बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने इसका मसाला तैयार करना है। 3 आलू लेंगे, इनको बॉयल करेंगे और आलू आलू मैश करके हमने एक बॉल में निकाल लेने हैं। और साथ ही इसमें हमने 1 प्याली भर के दही इसमें डाल देना है। आलू और दही को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो ये वाला जो मसाला है ना, ये चिकन को बहुत ही लाजवाब और मज़े का बनाएगा। आपने एक दफ़ा इस तरीके से चिकन ज़रूर बनाना है मेरे कहने पे, फिर आप इसी तरह से चिकन बनाना पसंद करेंगे। तो इसमें हाफ़ टी स्पून नमक जाएगा और साथ ही इसमें 1 चम्मच भर के टीस्पून भर के काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। 1 टीस्पून इसमें पिसा गरम मसाला डालेंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें कुटी लाल मिर्च डालेंगे और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को हमने अच्छे तरीके से मिक्स करना है। हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी भी जाएगी। तो सारे मसालों को, दही को और आलूओं को मिक्स कर लेंगे, एक साइड पे रख लेंगे। अब हमने कढ़ाई चढ़ा देनी है चूल्हे पे। तो इसमें हमने आधी प्याली घी डालना है। पहले हम इतना सा घी डालेंगे, अगर कम लगेगा तो फिर इसमें घी और ऐड कर लेंगे क्योंकि इस चिकन में घी थोड़ा ज़्यादा जाता है। तो इसमें 1 प्याली हमने छोटी वाली घी की डाल ली है। गर्म हो गया है, इसमें चिकन ऐड करेंगे और इनको इतना चिकन को पकाएंगे कि पानी इसका अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए। और इसको पकाने के दौरान हमने मसाला बनाने तक इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना। एंड पे हमने थोड़ा सा पानी डालना है। इसी तरह हमने बगैर पानी के इसको पकाते जाना है। चिकन का पानी खुश्क हो जाएगा तो फिर हमने इसमें एक प्याज चॉप करके शामिल कर देनी है। बड़े साइज़ का प्याज लेंगे, इसको चॉप करेंगे और चिकन में डाल देंगे और 2-3 मिनट के लिए इसको इसी तरह हम पकाते जाएंगे ताकि ताकि प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और इसके बाद हमने 1 टीस्पून इसमें लहसुन पिसी हुई डाल देनी है। इसके अलावा हमने कोई और चीज़ नहीं डालनी। तो लहसुन डाल के हमने इसी तरह इसको पकाते जाना है 2 से 3 मिनट के लिए। फिर थोड़ा लहसुन पक जाएगा तो इसमें 2 टमाटर शामिल कर देंगे, वो भी हमने चॉप करके ही शामिल करने हैं। टमाटर हमने काट के नहीं इसमें डालने, चॉप करके शामिल करने हैं। 2-3 मिनट ढक्कन लगाने के बाद हमने इसमें टमाटर शामिल किए हैं। फिर से ढक्कन लगा देंगे ताकि टमाटर का पानी भी अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए। बिल्कुल इसके अंदर अब पानी नहीं होना चाहिए। इतना पकाएंगे कि पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए और चिकन अच्छे तरीके से रोस्ट हो जाए। प्याज, टमाटर और लहसुन भी अच्छे तरीके से पक जाए। इनकी कच्चेपन की जो खुशबू है ना वो ख़त्म हो जाए और करारे से ये सारे मसाले बन जाएं। तो अब एंड पे बारी आती है दही वाले मसाले की। तो दही वाला मसाला हम इसमें अब ऐड करेंगे। तो उसको हमने इतना पकाना है कि दही का पानी भी खुश्क हो जाए। तो इसमें सबसे पहले तो हमने इसमें ज़ीरा डालना है। 1 चम्मच के बराबर साबुत ज़ीरा डालेंगे, हाथ से मसल के साबुत ज़ीरा डालेंगे। थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे और इसमें कसूरी मेथी के थोड़े से पत्ते डाल देंगे। इनके साथ बहुत ही मज़े की खुशबू आएगी, चिकन लाजवाब सी खुशबू देगा। तो अच्छे तरीके से ये पक जाए, रोस्ट हो जाए, फिर इसमें हमने डाल देना है दही वाला मसाला, दही और आलू वाला मसाला। इसमें हमने सारे सूखे मसाले डाले हुए हैं तो बस इसमें और कुछ भी नहीं डालना। अब पकाते जाएंगे। इतना पकाना है कि आलू भी खुश्क हो जाएं और इसका दही का पानी भी खुश्क हो जाए, गाढ़ी सी ग्रेवी बन जाए। तो ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है, 2-4 घूंट पानी डाल के इसको हिलाएंगे और इसके बाद हमने इसमें सब्ज़ मिर्चें डाल देनी हैं। सब्ज़ मिर्चें डालने के बाद आधा कप पानी डालेंगे और ढक्कन लगा के 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि इसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाए। काफ़ी हद तक हमने गाढ़ी कर लेनी है इसकी ग्रेवी। और आप अगर चाहें तो बिल्कुल भी खुश्क कर सकते हैं, तो अगर नहीं तो इसमें थोड़ा सा मसाला सा होना चाहिए, फिर ज़्यादा मज़े की लगती है। तो इसको पकाएंगे अच्छे तरीके से, थोड़ा सा और 2 मिनट के लिए टाइम देंगे। माशाल्लाह से इसकी ग्रेवी हमें जितनी चाहिए थी उतनी हो गई है। तो अब हमने इसमें डाल देना है सब्ज़ धनिया। सब्ज़ धनिया डाल के डिश आउट कर लेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड तक इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना है ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचता रहे। इसके अलावा यूट्यूब पे मेरा दूसरा चैनल है साज का किचन, प्लीज़ उसका विजिट कीजिए। उधर से भी आपको सिंपल सी रेसिपीज़ मिल जाएंगी। अल्लाह ताला आपके हमारी रिज़्क़ में इजाफा करे, अल्लाह ताला आपकी और हमारी मुश्किलें परेशानियाँ दूर करे, आमीन।
तो मज़े की चिकन की ये रेसिपी आपने फॉलो करनी है, इसको ज़रूर बनाना है। नेक तमन्ना और नेक दुआओं के साथ साइदा राशिद को दीजिए इजाज़त। मिलेंगे नई वीडियो नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।